जय श्री राम। आपका हार्दिक स्वागत है। श्री रामचरितमानस के बालकांड से प्रस्तुत श्लोकों का क्रमशः निरंतर श्रवण करते रहें एवं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अध्याय के क्रम में प्रस्तुत है तुलसीदास जी की दीनता और राम भक्तिमयी कविता की महिमा। जानी कृपा कर किनक मोहु, सब मिली करहु छाड़ी छल छोहु। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते बिने करूं सब पाही। करन चहु रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाहा। सूझ न एकहु अंग उपाव, मन मति रंग मनोरथ राव। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान, आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसीलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। Considering me as your servant, the mine of grace, all of you together give up deceit and please me. I don't have confidence in my mental strength, that's why I request everyone. मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। I want to describe the qualities of Shri Raghunath ji, but my intellect is small and the character of Shri Ram ji is immeasurable. For this I cannot think of even a single part of the solution, that is, even the slightest solution. My mind and intellect are poor, but my desire is king. मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चहिया अम जग जुरी न छाछी। छमे ही सज्जन मोरी ढिठाई, सुने ही बाल बचन मन लाए। जो बालक कह तो तरी बाता, सुने ही मुदित मन पितु अरु माता। हसे ही कूर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। My intelligence is very low and my desire is very high. My desire is to get nectar, but there is not even buttermilk added to the world. Gentleman will forgive my audacity and listen to my childish words with full attention, lovingly. जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर, कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। For example, when a child speaks spoken words, his parents listen to them with a happy heart, but cruel, devious and evil-minded people who keep the faults of others as ornaments, those who find other people's faults dear, yes, will laugh. निज कबित के ही लागना नीका, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर भनिति सुनत हर्षाही, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। जग बहु नर सर सरी संभाय, जे निज बाड़ी बढ़ी जल पाए। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर विधु बाड़ी जोई। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। Be it juicy or very dull, who doesn't like his poetry, but there are not many such good men in the world who are happy after listening to the creation of others. हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर, दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। Hey brother, there are more human beings in the world, like ponds and rivers, who grow by their own flood after getting water, that is, they are happy with their own progress. There is only a rare gentleman like the ocean, who overflows after seeing the full moon, seeing the excellence of others. दोहा,
भाग छोट अभिलाषु बड़, करूं एक विश्वास। पहही सुख सुनी सुजन सब, खल करहि उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। My fortune is small and my desire is very big, but I have a belief that after listening to this, the good people will get all the happiness and the wicked will laugh. खल परिहास हुई हित मोरा, काक कहीं कलकंठ कठोरा। हंसी बक दादुर चात कही, हंसी मलिन खल बिमल बत कही। कबित रसिक न राम पद नेहु, तिन्ह कह सुखद हास रस एहु। भाषा भनिति भूरी मति मोरी, हंसिबे जो हंसे नहीं खोरी। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोय तो कठोर ही कहा करते हैं। जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। But the laughter of the wicked will only benefit me. The crows call the cuckoo with a sweet voice harsh, just as the heron laughs at the swan and the frogs laugh at the puppy. Similarly, the wicked with dirty hearts laugh at the pure speech. जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे ये हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। For those who are neither fond of poetry nor have love for the feet of Sri Ramchandra ji, this poem will also serve as a pleasant joke. First of all, this is a structure of language. Secondly, my mind is innocent, hence it is worth laughing at. There is no fault in laughing. ऐसे ही बालकांड के महत्वपूर्ण श्लोकों का निरंतर श्रवण करते रहें एवं क्रमशः बहुमूल्य श्लोकों को सुनने के लिए जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया सब्सक्राइब अवश्य करें। एवं मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी के चरित्र मानस पाठ को और सरलता से जाने तथा जीवन के अद्वितीय दार्शनिक परिवर्तन का आनंद लें। धन्यवाद। जय श्री राम।